सोफा है लेकिन अंदर से तो ये एक प्राइवेट जेट से भी ज्यादा लग्जरी है। ऐसी गद्देदार सीट जिसको एक बटन से कंप्लीट एडजस्ट कर सकते हो, और सामने लगा ये 32 इंची का टीवी पूरा सिनेमा हॉल वाला फील देता है। काम करने के लिए पावर सॉकेट, वायरलेस चार्जिंग, आराम करने के लिए रिक्लाइनिंग सीट और उसमें लगाई है मसाजर, साथ ही पैर लगाने के लिए फ्रिज भी मिलता है। और अंदर की चीजें बाहर कोई ना देख पाए इसके लिए सारे दरवाजों पे कर्टन भी मिलते हैं जिनको एक बटन से क्लोज कर सकते हो और एक बटन से ओपन। खास बात तो ये है कि ये टीवी एक बटन से ऊपर आ जाता है और एक बटन से नीचे भी, मतलब आगे का भी सारा व्यू एंजॉय कर पाओगे। बाकी अगर आपको इसकी प्राइस जाननी है तो कमेंट में प्राइस